हेलो एवरीवन, दिस इज़ यश फ्रॉम मोटोफिक्स एंड आई एम योर सर्विस एडवाइज़र। सो आज हमारे पास एक व्हीकल है BMW 320D। सो इसमें एक कस्टमर कंप्लेंट ये है कि इनका सेंटर कंसोल से उनको एक नॉइज़ आ रहा है, जिसकी वजह से आप देख सकते हैं हमने इनका ग्रिल को ओपन करके रखा है ताकि हमें एक बेटर व्यू मिले कि वो नॉइज़ किस वजह से आ रहा है। सो नाउ हम एक ट्रायल लेंगे, उसमें मैं आपको एग्जैक्टली दिखाऊंगा कि नॉइज़ कैसा आ रहा है, किस टाइप से आ रहा है एंड कहाँ से आ रहा है। ओके, सो लेट्स गो। नॉइज़ बराबर सेंटर कंसोल के वहाँ से आ रहा है। मैंने एक चीज़ नोट की है कि आप जैसे गाड़ी को एक्सीलरेट कर रहे हो वैसे आवाज़ आ रहा है, जैसे आप मतलब आपका थ्रॉटल छोड़ रहे हो तो वो आवाज़ चली जा रही है। एंड ये यहीं से आ रही है, इसका हमने वेंट भी खोल के रखा है, ये सारा वेंट आप देख सकते हो। एंड ये आवाज़ आप सुनिए, आप एक बार एक्सी दीजिए तो ये आवाज़ बढ़ रहा है। अभी जैसे आप एक्सीलेटर छोड़ो तो आवाज़ नहीं आ रहा है, या थोड़ा वाइब्रेट हो रहा है ऐसे। ठीक है, तो जैसे हम एक्सीलेटर दे रहे हैं आप देख सकते हो कि वो नॉइज़ कंसिस्टेंस है। जैसे मैं ब्रेक करता हूँ या फिर आइडल पे छोड़ देता हूँ इंजन को, तो रैटलिंग नॉइज़ कम हो जाता है एंड वो सिर्फ बैंगिंग जैसा नॉइज़ आता है। मतलब वो रैटलिंग नॉइज़ आ रहा है। फिर एक्सीलेटर देने पे कांस्टेंट है, छोड़ने पे बंद हो रहा है। एंड कोई खराब रास्ता आ रहा है तो रैटलिंग हो रहा है, नॉइज़ आ रहा है। जैसे मैं एक्सीलेटर कर रहा हूँ कंसिस्टेंसी आ रहा है। ऑफ द एक्सीलेटर आवाज़ कम हो गया, इसे एक्सीलेटर देना चालू, इसे वापस फिर से आ रहा है। तो हमने अभी ये देख लिया है कि नॉइज़ कहाँ से कैसे आ रहा है, कहाँ से आ रहा है। हम अभी वर्कशॉप जाके व्हीकल इंस्पेक्ट करेंगे और आगे का डायग्नोसिस करेंगे। सो गाड़ी को ऊपर लिफ्ट कर लिया हमने, अभी हम इसका अंडर बॉडी में इंस्पेक्ट करके देखेंगे। इसमें हमें पता चला कि नॉइज़ कहाँ से आ रहा है। रेयर का वेंट खोल के हमने चेक किया तो हमें उसमें कुछ मिला नहीं ऐसा कि कहाँ से आ रहा है एग्जैक्टली नॉइज़। तभी हम ऐसे अंडर बॉडी से इसका इंस्पेक्ट करेंगे। इसका सारा कवर्स है या गार्ड्स जिसे हम बोल सकते हैं, वो सारे खोल रहे हैं हम। सो डायग्नोसिस करने पे पता चला कि इसका जो आवाज़ है वो हैंड ब्रेक के केबल से आ रहा है। तो इसका जो केबल का लोकेशन है ये बराबर इसके शाफ्ट के ऊपर है, यानी केबल यहाँ पे बज रहा है। वही आवाज़ आ रहा है। सो गाइस, हैंड ब्रेक केबल का जो प्लेट है उसे हमने प्रॉपर्ली फिक्स कर लिया है। वहीं से रैटलिंग नॉइज़ आ रही थी क्योंकि वो प्रोपेलर शाफ्ट के ठीक नज़दीक था, तो उसी की वजह से ये आवाज़ आ रही थी। तो प्रोपेलर शाफ्ट जैसे हमारा घूम रहा था तो वैसे वो केबल उसको टच हो रहा था और वो मेटेलिक नॉइज़ आ रहा था, तो उसे हमने प्रॉपर्ली फिक्स कर दिया। अभी इसके जो गार्ड जैसे हम फिर से प्रॉपर्ली फिक्स करेंगे एंड देन कार का फाइनल ट्रायल लेके इसे चेक करेंगे। तो अभी हमने गाड़ी का काम कर लिया है। सो जैसे आपको याद होगा जो आपने पहले नॉइज़ सुना था, वो हमने ट्रायल के बेसिस पे ये डायग्नोस किया था कि वो शायद से आपका प्रोपेलर शाफ्ट हो सकता है या फिर आपका एग्जॉस्ट का रैटलिंग नॉइज़ हो सकता है। बट जब हमने व्हीकल एक्चुअली इंस्पेक्ट किया व्हीकल रैंप पे लेके, तब हमें पता चला कि वो नॉइज़ एक जो आपका हैंड ब्रेक होता है उसके प्लेट की वजह से आ रही थी। प्लेट को हमने प्रॉपर फिक्स किया अभी, एंड आप देख सकते हो मैं रेस कर रहा हूँ व्हीकल एंड वो नॉइज़ अभी आ रहा नहीं है। तो ज़रूरी नहीं है हर बार जब कोई मेजर नॉइज़ आपको लगे वो किसी मेजर मैकेनिकल पार्ट के फेलियर की वजह से ही हो। कभी कभी कुछ चीज़ें जैसे गार्ड हो सकता है या फिर इस केस में जैसे आपका हैंड ब्रेक का प्लेट वो लूज था जिसकी वजह से वो नॉइज़ आ रहा था। अभी एक्सीलेट करके बताओ गाड़ी ज़रा। ये हमने एक्सीलेटर किया है,
आवाज़ नहीं आ रही है। ओके। तो अभी हम कार को एक्सीलरेट भी कर रहे हैं एंड देखिए आप माइक भी यहाँ पे रखा हुआ मैंने, बट वो आवाज़ जो है वो चली गई है। अभी भी गाड़ी को एक्सीलरेट कर रहे, कुछ भी कर रहे, तो वो आवाज़ जो थी वो चली गई है, अभी आ नहीं रही है बिल्कुल भी। सो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। सो गाइस ये वीडियो यहीं पे एंड होता है। काफ़ी छोटा सा वीडियो था। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना भूलना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। मैं आपको जल्दी मिलूंगा अगले वीडियो में इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। सो फॉर नाउ हैप्पी मोटरिंग, स्टे सेफ।